आजकल बॉयज वगैरह और गर्ल्स वगैरह जो भी हैं यार, हेयर ड्रायर का ज्यादा यूज करती हैं। और हेयर ड्रायर का आप यूज करते हो तो यार हेयर ड्रायर यही है जो आपको दिख रहा है। अगर आपको हेयर ड्रायर का ज्यादा यूज करते हो, फ्यूचर में कुछ प्रॉब्लम्स को आपको झेलना पड़ेगा और वो बहुत ज्यादा है। आपको नीचे फोटोज दिख रहे होंगे, ये मेरे हेड शेप के फोटोज हैं जब मैंने हेड शेप कराया था। तो इसी के चक्कर में मैंने कुछ हेड शेप कराया था, मेरे को कुछ प्रॉब्लम हुई थी। तो गो टू द कमेंट बॉक्स आपको दिख रहा है, इसी में मैंने एक वीडियो का लिंक डाला है। तो उस वीडियो को देखो, पूरा वीडियो इसी के ऊपर है। कुछ प्रॉब्लम्स है, अगर आप इस वीडियो को देख लोगे तो उनको सॉल्व कर सकोगे, आपको फ्यूचर में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी।